तो जी जनाब, कैसे हैं आप? अगर आप लोग खांसी से परेशान हैं बहुत ज़्यादा और विंटर ने आपको खांसी से बेहाल किया हुआ है, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है, क्योंकि मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगी कि आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो वीडियो को आपने एंड तक ज़रूर देखना है। एंड अगर आप न्यू हैं तो आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस कर दीजिए एंड लाइक एंड शेयर भी कीजिएगा। चलें वीडियो में चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको जिस बीमारी के बारे में बता रही हूँ वो खांसी है। खांसी जो है वो इंसान को किसी भी तरह जो है वो लग जाती है। खांसी हमें जब ऑयली चीज़ें खाते हैं, तली हुई खट्टी चीज़ें खाते हैं या चावल खाते हैं उसके पीछे से हम पानी पी लेते हैं, तो या खट्टी इमली वगैरह खाते हैं, तो उससे जो है खांसी हमारी शिद्दत इख्तियार कर जाती है और खांसी से इंसान परेशान हो जाता है। खांसी कर करके जो है वो बहुत बुरा हाल हो जाता है, आंखों से पानी आता है, सर में भी दर्द होने लग जाता है, पेट में खिंचाव होता है और हमारा मैदा वगैरह जो है उसमें भी बहुत ज़्यादा खिंचाव होने लग जाता है। आज मैं आपको नुस्खा बता रही हूँ वो बहुत आसानी से, तो जो मैं नुस्खा आपको बता रही हूँ ये बहुत ही आसानी से आपको किचन से ही जो है वो चीज़ें मिल जाएंगी। आपको क्या चाहिए होगा, इसमें हनी चाहिए होगा। हनी जो है वो हम सबको पता है कि बहुत अच्छा होता है कफ में, या बच्चों वगैरह के गला ख़राब हो तो उसमें हनी बहुत अच्छा होता है। और हनी के साथ हमें ये क्या मैजिक चाहिए, हमें ये वाला जो इंग्रेडिएंट है ये आपको आपके किचन से मिल जाएगा। ये ब्लैक पेपर है, ये सबके घरों में किचन में मौजूद होती है, इसके लिए आपको बाहर जाना बिल्कुल नहीं पड़ेगा। ब्लैक पेपर और हनी का जो हम मिक्सचर बनाएंगे वो अगर हम खाएंगे तो उससे हमारी कफ जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। उसके लिए सबसे पहले मैं एक बाउल लूँगी और उसमें हमें हनी चाहिए होगा। हनी जो है वो बहुत अच्छा है, विंटर में हमें ज़रूर अपनी डाइट में यूज़ करना चाहिए। आप बच्चों को जो है जो दूध फीडर वगैरह पीते हैं उसमें आप उसको हनी ज़रूर डाल के दें। हम सबसे पहले हनी का 1 स्पून लेंगे और उसमें हम ब्लैक पेपर ऐड करेंगे अच्छे से। ये नुस्खा आप बना के नहीं रख सकते, आपको फ्रेश ही बनाना है और फ्रेश ही आप इसको यूज़ करेंगे। उसमें हम थोड़ी सी ब्लैक पेपर ऐड करेंगे और अच्छे से जो है उसको हम मिक्स कर लेंगे। और ये आपको बच्चों को अगर बहुत कफ है तो आपको डे में 3 टाइम आप उनको खिला सकते हैं, तो इनसे उनकी कफ जो है वो बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। इस तरह का कुछ मिक्सर बन जाएगा, या जो है बच्चों को खिला सकते हैं, तो ये बच्चे जो है उनकी कफ जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। ये नुस्खा जो है वो बहुत आजमाया हुआ नुस्खा है। जब हम छोटे होते थे तो हमारी अम्मी जी जो है हमें ये खिलाती होती थी। तो आप भी ये नुस्खा, अगर आपके बच्चों को कफ है तो बहुत ज़्यादा सिरप वगैरह जो है वो ना दें, तो आप उनको हर्बल चीज़ें घर की जो होती हैं टोटके वगैरह वो दें, उनसे उनकी कफ जो है वो बहुत अच्छे से जो है वो ठीक हो जाएगी। और ये हनी और ब्लैक पेपर का जो मिक्सचर है इससे आपके बच्चों की कफ जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो आप ये नुस्खा आजमाएं और सिरप वगैरह जो है वो उनसे अवॉइड करें, क्योंकि सिरप जो है वो बच्चों की सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छे नहीं होते। और ये नुस्खा जो है ये बहुत कारआमद है, आपको बच्चों को बहुत जल्दी जो है उनसे ठीक हो जाएंगे। उनकी अगर चेस्ट इन्फेक्शन है, कुछ भी है, तो ये ब्लैक पेपर और हनी का मिक्सचर जो है उनके सारे जो है प्रॉब्लम्स जो है उनको सॉल्व आउट कर देगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल का बटन प्रेस कर दें ताकि आपको मेरी न्यू आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन मिल जाएं। अगर आपको ये नुस्खा कारआमद लगे या आपको इससे कोई अफेक्ट नज़र आए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।